सुबह जब उठी तो दोनों सो रहे थे। फिर जाके किचन में देखा, किचन इतना ज़्यादा गंदा कर रखा था दोनों बाप बेटे ने। फिर क्या, सबसे पहले मैंने बर्तन धोए, किचन विचन पूरा साफ़ किया। इतने में सोचा कि चलो और काम कर लेती हूँ, क्योंकि पुचकी सो रही थी। इसी बात का मैंने फ़ायदा उठाते हुए आटा छाना। लेकिन मेरी तो किस्मत ही फूटी थी कि वो देखती हुई इतने में तो वो पुचकी उठ गई और रोने लग रही थी। फिर मैंने उसे चुप कराया, उसको बहुत सारा लाड़ करा। चुप कराने के बाद मैंने फिर उसके साथ आटा गूँधने की सोची कि मैं आटा गूँध लेती हूँ, लेकिन उसने मुझे आटा भी नहीं गूँधने दिया। फिर मैंने टेबल पे अपनी परात रखी और उस पे आटा गूँध के अपना कार्य समाप्त किया। इतने में देखती हूँ पुचकी ने तो ढेर सारी पॉटी कर रखी है, और पॉटी करने के बाद तो मेरा दिमाग ही ख़राब हो गया। फिर उसकी पॉटी साफ़ करी, पूरा बिस्तर साफ़ करा, फ़र्श वर्श सारा साफ़ करके मैंने फिर बनाई अपने लिए चाय, और मैं बैठ गई फिर चाय पीने के लिए। ठीक है, उसके बाद मैंने पुचकी को भी पराठा दिया खाने के लिए। वो मज़े से खा रही थी और टीवी भी देख रही थी। देखो उसका कैसे डूडी डूडी डम डम चल रहा है और उसको देख रही है और खा रही है। इतने में मैंने सोचा कि सब्ज़ी देख लूँ, तो सब्ज़ी के साथ भी खेलने लग गई। फिर वो नहा धो के सो गई थी। मैंने सोचा कि मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ। फिर मैंने फटाफट से अपनी सब्ज़ी बनाई। ठीक है, इस फली का नाम क्या है आप मुझे कमेंट में बताना, मुझे तो पता नहीं है। फिर देखो ये उठ गई थी, देखो चल कर आ रही है मेरे पास। मैंने उसे बुलाया कि मेरे पास आओ, तो वो भी चल के आ रही है, धीरे धीरे चलना सीख रही है अभी। इतने में वासु भी जग गया था। फिर वासु के साथ भी थोड़ी मस्ती करी, थोड़ा पुचकी को खिलाया। उसके बाद मेरी हो गई थी जाने का, मुझे कहीं जाना था पुचकी को लेके, इसलिए फिर मैं घर से निकल पड़ी पुचकी के साथ ही। वहाँ जाके फिर हम जब आए दोनों, तो हम दोनों बहुत ज़्यादा थक चुके थे। तो देखो पुचकी आकर सो चुकी है। फिर जब शाम को उठे तो मैंने खाया थोड़ा सा पपीता, और मैंने पुचकी को भी खिलाया पपीता। और देखो टीवी देखकर फिर से ये गुनगुनाती है और नाचती है। रात हो गई थी काफ़ी ज़्यादा। फिर इसके पापा कहीं बाहर गए थे, और जब मैंने बाहर आकर देखा कि बारिश हो रही है, मैं तो सोची कि इसके पापा भी भीग जाएंगे आज, लेकिन उनकी किस्मत अच्छी थी और वो भीगे भी